नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कि जी ये चौकाठ लगी हुई है, ये 4 इंची दीवार है, 4 इंची दीवार में चौकाठ लगी हुई है और ये चौकाठ है 5 इंच की। ठीक है, एक तो आपको ये चौकाठ की क्वालिटी बताते हैं। ठीक है, ये जो है 16 गेज की चौकाठ है। अब इसके अंदर ये जो खाली जगह होती है, ठीक है, ये खाली जगह है, इसकी फिलिंग की जाती है कंक्रीट की इसके अंदर। तो मिस्त्री हज़रात जो है ये गलती करते हैं इसमें कि इसमें कंक्रीट की फिलिंग सही तरीके नहीं करते, सही तरीके से थोड़ी करते हैं, छोड़ देते हैं। बाद में उसका पता कैसे चलता है कि अगर आप इधर मारेंगे तो खाली जिस तरह आवाज़ आती है ना, खाली आएगी, बजेगी ये ज़ोर से। अब इसके अंदर फिलिंग पूरी आवाज़ नहीं आती। इसका बाद में क्या मसला होता है, तो ये हम जो है पूछेंगे प्रोफेशनल हमारे जो मिस्त्री हैं। ठीक है, ये इन्होंने देखें चौकाठ फिट कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये चौकाठ के अंदर कंक्रीट ने चौकाठ लगाई है अभी, और इसके अंदर कंक्रीट की फिलिंग कर रहे हैं। ठीक है, कंक्रीट कौन सी होनी चाहिए, कितने साइज़ की होनी चाहिए, और ये इसके अंदर जो फिलिंग सही नहीं होती किस वजह से नहीं होती, क्या मसले होते हैं बाद में उस। जनाब पहले तो नाम बताइएगा अपना, जी नाम दसो आप। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद मुश्ताक है। तो ये चुकाट सब भराई करने ते बाद ही प्लस्तर वाला आंदा ते चुकाट आवाज़ देनी। किस वजह वास्ते चुकाट आवाज़ देनी कि ये चुकाट है ना, तो इधर से ये बजरी रुक जाती है। जो वेल्डिंग वाला होता है तो वो इधर से पतरी लगाता है, तो उसकी वजह से बजरी रुक जाती है। तो मिस्त्रियों को ऐसा करना चाहिए, एक सरिया साथ में रखना चाहिए कि ऐसे चुकाट की सही फिलिंग करें कि मिसाला नीचे से चला जाए। तो खाली अगर रह जाए तो प्लस्तर वाले आते हैं, वो भी प्लस्तर करके चले जाते हैं, इधर दीवार को इधर भी करते हैं, तो सेंटर में चुकाट खाली रह जाती है। इस वजह वास्ते चुकाट आवाज़ देती है। तो इसके बाद में फिर क्या मसाइल होते हैं, जब दरवाज़ा लगता है, प्लस्तर होता है, तो जो खाली अगर वो बीच में खाली रह जाए चुकाट, तो क्या मसाइल वाद के मसले बनते हैं वाद जी ये मसले बंधन के जब वो लकड़ी वाला आता है तो दरवाजे लगाता है, कब्जा लगाता है, तो पेच लगाता है, तो पेच सही नहीं लगते कंक्रीट के अंदर, तो कब्जा खुल जाता है, दरवाज़ा सही नहीं लगता। ये मसला होता है। दरवाजे के अंदर मसला होता है, और बाद में अगर जंग भी इसी वजह से लगता है, चुकाट के अंदर जो जंग लग जाता है कुछ अरसे बाद वो चुकाट गल जाती है। जी बिल्कुल, वो सेंटर में खाली होती है तो कंक्रीट भरी होती नहीं, तो जंग लग जाता है। अगर कंक्रीट फिल हुई हो सही तरह, जिस तरह ये देखें ये बिल्कुल जो है ना दबा के एंड तक फिल की है, तो उसके अंदर फिर जंग का और वो सुराख होने का वो चांस नहीं रहता उसमें। अदरवाइज वो कब्जे वगैरह जब लगाते हैं तो उससे सुराख भी हो जाते हैं और वो जंग भी लग सकता है उसको। जी बिल्कुल, तो चुकाट आवाज़ भी देती है, बहुत मसले करती है। ठीक है, ये जनाब आपने ख्याल करना, जब चुकाट आप लगवाते हैं तो उसके अंदर चुकाट के अंदर कंक्रीट की फिलिंग लाजमी करवाएं और प्रॉपर तरीके से करवाएं, जिस तरह ये इन्होंने सरिये के साथ जो है ना इसके अंदर फिलिंग की है, ताकि ये बाद में जो है ना मसाइल, एक दफ़ा लग गई चुकाट तो दोबारा फिर आपने जो है उतारनी उसी टाइम है जब वो ख़राब होगी। तो अगर सही तरह फिलिंग हुई है तो फिर लाइफ टाइम जो है ना इसको कुछ नहीं होता। हाँ चलिए, ये ये सही फीलिंग हुई है जी, ये कंक्रीट। ठीक है, और इसमें कोशिश ये करनी चाहिए कि बजरी इसके अंदर जो है डाउन वाली अगर हो तो वो इजीली जो है ना नीचे चली जाती है, क्योंकि ये जो पत्रियाँ होती है ना इसके अंदर, ये अंदर वेल्डिंग वाले ये पत्रियाँ लगाते हैं अंदर, तो वो वहाँ पे फंस जाती है। ये पतरी है। हाँ ये पतरी इसमें बजरी फंस जाती है। ये पतरी है, इसके अंदर बजरी फंसती है और नीचे फिल होने में मुश्किल होती है। तो अगर ये डाउन ऐसा ही है ना, अगर डाउन बजरी हो, जी डाउन, हाँ अगर डाउन की बजरी हो तो वो जो है इजीली वो फिल हो जाती है, उसमें ज़रा आसानी रहती है। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।